थायलंड येथे आयोजित केलेल्या तिसऱ्या ऐतिहासिक धम्म पदयात्रेसाठी भारतातून सर्वात यंग बुद्धिष्ट भंते म्हणून सोलापूरचे सुपुत्र प्रज्योत राजू वाघमारे यांनी प्रतिनिधित्व केले असून थायलंडमध्ये त्यांचे स्वागत थायलंडचे प्रिन्सेस थायलंडमधील भारतीय राजदूत यांनी केले व गगन मलिक फाउंडेशनतर्फे एकोणीस डिसेंबर दोन हजार तेवीस ते एकोणीस एक जानेवारी दोन हजार पर्यंत या धम्म पदयात्रेचे नियोजन करण्यात आले सर्व भारतीय भंते उपासक यांना चिवर थायलंडचे राजा यांनी चिवर पाठवले रॉयल बुद्धविहार बँकॉक इथे प्रज्योत वाघमारे यांनी सर्वात कमी वयात भंते म्हणून दीक्षा घेतल्याबद्दल सर्वांचे लक्ष वेधले आणि थायलंडमध्ये सर्वांनी कौतुक केले यावेळेस आंतरराष्ट्रीय बेस्ट ऍक्टर अवॉर्ड विजेता ऍक्टर गगन मलिक यांनी प्रज्योत वाघमारे यांची मुलाखत घेतली यावेळेस प्रज्योत वाघमारे म्हणाले जगात भारताची ओळख तथागत गौतम बुद्धांमुळे आहे जीवन जगण्याची पद्धत बौद्ध धम्म शिकवण देते बुद्धांची शिकवण समानतेवर आधारित आहे म्हणून बोधिसत्व डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी बौद्ध धम्माची दीक्षा घेतली तथागतामुळेच भारत आणि थायलंड या देशातील आंतरराष्ट्रीय सांस्कृतिक संबंध आणखी मजबूत होतील असे मत धम्म यात्रेत मांडले आपण मैं महाराष्ट्र से हूँ महाराष्ट्र स्टेट और डिस्ट्रिक्ट से हूँ और कमाल का आपकी एज कितनी है ये तो मैं ज़्यादा हाँ वही हाँ, पूछा नहीं बताऊँगा मेरी जो उम्र है ट्वेंटी टू है और जो हादसा पवित्र हादसा जो क्रिएट हुआ है उसका श्रेय इनको जाता है फर्स्ट ऑफ ऑल और बिकॉज ये आइडल है यूथ के लिए और जब मैं भारत में था मैंने एज ए नैशनल लेवल पर एज अ मुजेश स्पीकिंग का वर्क मैंने किया इंडिया के तमाम में जो अलग अलग जाति संप्रदाय हो अलग अलग विधियों को मानने वाले हो वो सभी लोग मेरे साथ बड़े भीतर से कनेक्टेड हैं बट वो जो होता है ना कि किसी भी जाति संप्रदायों को मानने वाले हो पर जीवन को जीने का एक तरीका है एक सिस्टम है पानी पीने का एक सिस्टम है खाना खाने का एक सिस्टम है उसी तरीके से जीवन को जीने का भी एक तरीका है और बुद्धा कि टीचिंग्स वो जीवन का जीने का तरीका हमें सिखाती है और वो लर्निंग करने का मौका मुझे यहाँ पे मिला और जो आ, मैं इसको पवित्र हादसा ही कह रहा हूँ क्योंकि जो मैं भीतर से महसूस कर रहा हूँ वही आपसे मैं बयां कर सकता हूँ और आ, इंडिया के लिए मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहता हूँ कि जो टीचिंग से मुद्दा के वो अगर हम अपने जीवन में उतार लें तो शायद भारत एक नया जन्म लेगा और हमारा यही उद्देश्य है और यही संकल्प है कि हमें में भारत बनाना है और में भारत क्यों बनाना है क्योंकि वहाँ पे एक समानता आती है और समानता बहुत महत्वपूर्ण है और अगेन उनके साथ कनेक्ट करूँगा और कोशिश करूँगा कि जितने भी हमारे साथ कॉर्पोरेट लेक में मॉडल रहा हो तो सर्वे मॉडल है <laughs> तो कई लोग हमारे साथ कनेक्टेड है तो महाराष्ट्र में भारत में जाके हम अलग अलग तरीके से कोलेबरेट भी करेंगे मैं कमिटमेंट करता हूँ और जो भारत में कुछ नमक है तो बुद्ध की कारण है तो हम उसको डिलीशियस बनाएंगे और भारत में जाके सो थैंक यू और इस जगह पे आके जो मुझे नाम से संबोधित किया है इस उसका तो मैंने जब जाना तो भीतर से लगा कि बहुत खूबसूरत है थैंक यू सो मच इसके लिए गगन मलिका थाईलैंड लोकान ने दिले आभार मानले रॉयल बुद्ध विहार बँकॉक इथे करून धम्म पदयात्रा सुरुवात झाली यावेळेस भारतातील आंतरराष्ट्रीय बेस्ट ऍक्टर अवॉर्ड विजेता गगन मलिक भारतीय राजदूत भारतीय निवासी लोक पन्नास भारतीय उपासक व थायलंड मधील भिक्षू रॉयल बुद्ध विहार येथे उपस्थित होते आजच स्मार्ट महाराष्ट्र न्यूज चॅनल ला करा